Good morning, my dear students and their respective faculty members. Today we discuss the topic from isometric projection. The chapter is isometric projection. Before start the lecture, it's my humble request all of you, subscribe our channel Professor Banot, Profbhanot Banot, and also click on the bell icon. You can also message me if you have any problem, and that's my WhatsApp number 94171996600. So okay, today we start the next topic from that chapter, how we can make the pentagon prism and pentagon pyramid in the isometric drawing or maybe isometric projection. So when we want to draw the pentagon prism or pyramid, se pehle aapko ye bhi keh sakta hai, draw the pentagonal lamina. Draw the pentagonal lamina in the isometric drawing or maybe isometric projection. Is it clear? So if he said draw the pentagonal lamina in isometric drawing and he give the edge of the lamina is suppose 40 mm. So in that case, what we do, first we take the 40 mm edge from 1 to 2, 1 se leke 2 tak 40 edge liya. Then we make the angle 70 degree from both side, outer side. This angle outer side goes 72 degree. And after that, we cut the edge 1 to 2 on that 72 degree here. Then locate the point 3, and from that side we can cut from 1 to 5 on the 72 degree angle. Then locate the point 5. So after that, again open the compass 1 to 2, fix on 5, make the arc, and fix on 3 and make the arc. So where the both arcs are intersect to each other, there locate the point 4. So meet that 1 to 2, 2 to 3, 3 to 4, 4 to 5, 5 to 1, and you can make the pentagon lamina. Clear? And that lamina in the orthographic projection table. Clear? But after that, we locate the distance first. One side we need, jaise kal humne hexagon ko distance mark kiye the across corner, across flat, aise distance iske mark karenge. First we mark the across corner 3 to 5 distance, that is the across corner 3 to 5. And we cut on the across corner 3 to 5 at the angle of 30 degree. So, yahan pe ye jo 30 degree ka angle le rahe hain both side, from this side and this side also. So we cut at 30 degree. Clear? So we make the angle at 30 degree first, both side, dono taraf 30-30 degree angle aa jayega pehle hamare paas. And we cut the distance of that across corner at 30 degree one side and at 30 degree on the other side. Clear? Or means one side, only one side, in that side across corner 30 degree distance. So we open the compass as per the across corner 5 to 3, or maybe cross corner take the distance 5 to 3 and cut here the across corner, and that distance A oblique C across corner, and that is how much? That is 5 to 3, this distance. And one side, suppose we assume from this side we see the front view of our object. Agar hum is side se object ka front view dekh rahe hain, ठीक है, तो डेफिनेटली इस तरफ साइड होगा. तो अगर आप फ्रंट व्यू इधर से देख रहे हो, फ्रॉम दिस साइड यू टेक द फ्रंट व्यू, देन डेफिनेटली फ्रॉम दिस साइड यू टेक द साइड व्यू. क्लियर? सो सेम ऐसे अगर आप फ्रंट व्यू लेमिना शीट का इधर से देख रहे हो ऐसे, ठीक है, जहां अगर ऐसे आप इसका फ्रंट व्यू ऐसे देख रहे हो, यहाँ से सपोज मैं कहूँ क्रॉस कॉर्नर ऐसे फ्रंट व्यू देख रहे हो, तो डेफिनेटली यहाँ से आपका एज टू कॉर्नर फ्लैट व्यू होगा. ठीक है, मींस एज टू कॉर्नर जो व्यू है वो साइड व्यू होगा इसका, दैट इज द साइड व्यू. क्लियर? सो इन दैट केस वी कट हियर अक्रॉस कॉर्नर ए टू सी हियर फर्स्ट, एंड दैट इज डिस्टेंस फ्रॉम 5 टू 3. वी लोकेट दैट डिस्टेंस, सपोज दैट इज 5 टू 3, एंड ऑन द अदर साइड वी लोकेट द एज टू कॉर्नर. एज टू कॉर्नर ई सी डिस्टेंस, दैट इज 1 2 एच एंड 1 एच इज 1 एंड 2 एंड कॉर्नर इज 4. So we pick the distance EC as to corner and cut this side, and that distance is how much? That is edge to corner. So I locate here EC, and the EC distance is, means EC means edge to corner. So edge to corner is the distance cut kar diya. Clear? Now we want to locate the point 4 and 5. So 4 or 5 ka agar pehle hum point locate karna chahte hain, to 4 और 5 के लिए पहले हमें ये 4 कॉर्नर से लेके 5 तक वाइड डिस्टेंस लोकेट करना होगा. और वाइड डिस्टेंस कहाँ पे आ रहा है? दैट इज ऑन द अक्रॉस कॉर्नर. सो वी पिक द कंपास फ्रॉम 5 टू 4 दिस डिस्टेंस, एंड कट हियर
like this. So here we look at the distance 5 to 4, and here look at the point. Suppose here we are, which point? After that we can look at the point here, and that is point 4. So we look at the point 4, and that distance take from 5 to 4, this distance, and that is the distance y. So 4 point pe ye kaun sa distance look at or after that? That is the y distance. Clear? And then we want to look at the distance, which one? 5. तो 5 from this corner, if we make the box of that, for that, अगर मैं इस पूरे का box बना दूँ, अब आपको थोड़ा इजीली समझ आ जाएगा. अगर मैं इसका पूरे का box बनाता हूँ, देखो ऐसे, I make the box, it means पूरा pentagon मैंने एक box के अंदर ले लिया. पूरा box बनाने का meaning ये है कि पूरा pentagon मैंने एक box के अंदर ले लिया. इससे आपको थोड़ा समझ में और इजी हो जाएगा. I take the whole pentagon in a box, goes like this. Clear? तो बॉक्स में एक तरफ मेरे को कौन सा डिस्टेंस दिख रहा है? पूरा एक बॉक्स आ गया, रेक्टेंगल टाइप एक बॉक्स सा बन गया मेरे पास. इस बॉक्स में मेरे को इधर से डिस्टेंस फ्रंट से मैं ले रहा हूँ पूरा क्रॉस कॉर्नर. तो क्रॉस कॉर्नर डिस्टेंस कट कर दिया था, दिस डिस्टेंस बॉक्स का, पूरे बॉक्स का क्रॉस कॉर्नर मैंने ये कट कर दिया. और साइड से मेरे को दिख रहा है अक्रॉस एच मीन्स एच टू कॉर्नर. तो एच टू कॉर्नर मैंने डिस्टेंस ये मार्क कर दिया. अब एच टू कॉर्नर से यहाँ से बॉक्स स्टार्ट हो रहा है, इस पॉइंट से यहाँ से मैंने एक्स डिस्टेंस लिया और यहाँ से बॉक्स स्टार्ट हो रहा है 30 डिग्री पे. तो एक्स डिस्टेंस ई सी का डिस्टेंस मैंने एक्स यहाँ पे कट कर दिया. इट मीन्स दैट डिस्टेंस इज हाउ मच? दैट डिस्टेंस इज द एक्स डिस्टेंस. क्लियर? एंड फ्रॉम दैट साइड दिस कॉर्नर टू हियर अप टू द फोर, दैट इज द वाई डिस्टेंस. फ्रॉम दिस कॉर्नर अप टू द फोर आई लोकेट द डिस्टेंस वाई. इज इट क्लियर? तो जहां पे x y डिस्टेंस आया वहां पे पॉइंट आ गया 4, और जहां पे x डिस्टेंस आया मेरे पास वहां पे पॉइंट आ गया मेरे पास यहां पे कौन सा पॉइंट आ गया? यहां पे 0.5 आ गया. क्लियर? x डिस्टेंस पे यहां से भी स्टार्ट किया, और ये पूरा जो डिस्टेंस था ये क्या था हमारे पास? दैट इज द ec अक्रॉस कॉर्नर डिस्टेंस में ले रहा हूं ये पूरा इसके ऊपर. इज इट क्लियर? अब मेरे पास चाहिए, अब मुझे पॉइंट चाहिए 5 के अपोजिट पॉइंट क्या 3 है, 5 के अपोजिट पॉइंट 3 है. तो अगर इस कॉर्नर से ये 5 हुआ पॉइंट, तो डेफिनेटली दूसरे कॉर्नर से अपोजिट कॉर्नर से जितना x है 5 उतना ही 3 भी होगा अपोजिट कॉर्नर से. तो इधर से मैंने सेम डिस्टेंस इधर 3 भी कट करा दिया अपोजिट कॉर्नर की तरफ. ठीक है? तो इट मीन सेम डिस्टेंस जितना x है मेरे पास, x डिस्टेंस है, इट मीन जितना ये डिस्टेंस है x मेरे पास, x डिस्टेंस है आपके पास, इतना ही यहाँ से आपके पास डिस्टेंस 3 लिया अपोजिट कॉर्नर में. तो अपोजिट कॉर्नर से मैंने डिस्टेंस 3 को भी लोकेट करा दिया लाइक दैट. सो हियर आई लोकेट द डिस्टेंस व्हिच वन? हियर आई लोकेट द डिस्टेंस 3. तो यहाँ पे 5 और यहाँ पे मेरे पास पॉइंट आ गए 3. ठीक है? अब पॉइंट कितने आ गए मेरे पास? 3, 4, 5. अब पॉइंट पेंटागन का कौन सा चाहिए? 1 और 2. तो 1 और 2 का आपने सेंटर दिया है. सेंटर इज क्लियर? सेंटर इज द अपोजिट ऑफ द कॉर्नर. कॉर्नर के अपोजिट सेंटर गया, तो ये 30 डिग्री पे मैंने अपना ड्राफ्टर ओपन करके, ठीक है, 30 डिग्री पे आप ड्राफ्टर ओपन करोगे और 4 पॉइंट से आप अपोजिट साइड पे इसका जो मार्क कर लोगे, क्या मार्क कर लोगे आप ऐसे इसका, दैट इज द सेंटर पॉइंट. तो 4 पॉइंट से आपने सेंटर पॉइंट इसका लोकेट कर लिया. इट मीन्स ये सेंटर पॉइंट था इसका, लाइक दैट ये सेंटर लाइन ही जा रही थी इसको. तो 4 पॉइंट से आपने सेंटर लोकेट कर दिया ऐसे इसका. इज इट क्लियर? और अगर मैं ऐसे इसको मीट करा देता हूँ तो डेफिनेटली इसका सेंटर पॉइंट मेरे पास यहाँ पे पॉइंट O भी लोकेट हो जाएगा. हियर आई लोकेट द डेफिनेटली पॉइंट O. अब सेंटर पॉइंट आ गया, और सेंटर पॉइंट से हमारे पास क्या है? देखो सेंटर पॉइंट से जितना पॉइंट आपके पास है कौन सा? 2. सेंटर ये सेंटर आ गया ना अपोजिट कॉर्नर 4 से, 4 से अपोजिट कॉर्नर से ये सेंटर चलेगा. अब सेंटर से जितना पॉइंट आपके पास होगा 2, उतना ही सेंटर से आपके पास पॉइंट होगा 3 मींस 1 सॉरी. तो सेंटर लोकेट कर दिया, तो सेंटर लोकेट करने के बाद मैंने इधर पॉइंट लोकेट कर दिया दैट इज 2, एंड हियर आई लोकेट द पॉइंट 1. ठीक है? अच्छा ये कह दो कि ये डिस्टेंस मैंने पिक कर दिया इधर से, तो ये डिस्टेंस इधर कट कर दिया, जितना ये डिस्टेंस है उतना ये डिस्टेंस है, तो ये इस कॉर्नर से ये हो गया. कॉर्नर वाइज भी ले सकते हो आप, सेंटर वाइज भी ले सकते हो. क्लियर? सो आफ्टर दैट आई लोकेट द पॉइंट व्हिच वन? हियर आई लोकेट द पॉइंट 1, एंड हियर आई लोकेट द पॉइंट 2. तो सारे पॉइंट आ गए 1, 2, 3, 4, 5. देन व्हाट? देन यू कैन मीट दैट पॉइंट इजीली. सो मीट इट 1 to 2. 1 to 2 से मीट कर दिया. देन 2 to 3. 2 to 3 को हमने मीट करा दिया ऐसे 1 to 2. देन 2 to 3. यस वी कैन मीट इट.
then 3 to 4, then 4 to 5. You can beat it this point like that. So 4 to 5 आपने beat कर दिया इसको, then 5 to 1. तो 5 to 1 भी आपने ये point इधर meet करवा दिया like this. तो इस method से क्या हुआ, इस method से आपने पूरा pentagon की जो shape है, पूरी pentagon की shape draw कर दी. And that shape as a pentagon, what is that? That is as a pentagon drawing. ठीक है, pentagon shape की जो है, pentagon lamina की ये जो है drawing बन जाएगी. So this is the method how you can make a pentagon lamina in isometric drawing. Means how you can convert the pentagon lamina, how you can convert the pentagon lamina in the isometric drawing. Is it clear? अब लेकिन अगर आपको वो कहता है कि pentagon lamina को आपने आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन में कन्वर्ट करना, तो क्या करोगे? इफ यू सेड ड्रॉ द पेंटागन लैमिना बट ड्रॉ इन आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन, तो उस केस में हमने क्या किया, पेंटागन का एज हमने लिया था 40, तो 40 एज का हम क्या करेंगे, 81.65% लेंगे आइसोमेट्रिक स्केल के साथ. फिर हम ये पूरा 1 to 2 40 भी करेंगे, 40 का 81.65% लेके फिर पूरा पेंटागन बनाएंगे. Then that pentagon distance pick from here and cut in the isometric. ठीक है? Then that drawing, that figure automatically converted into isometric projection. तो वो automatically isometric projection में convert हो जाएगा आपकी जो pentagon की shape है. That is converted into isometric projection. Is it clear? Okay. But now suppose he said, draw the pentagon. पेंटागन प्रिज्म. अब अगर वो कहता है कि पेंटागन प्रिज्म ड्रॉ करो, सो वी हैव द पेंटागन शेप वी हैव दिस, एंड ही सेड ड्रॉ द पेंटागन प्रिज्म, आपने पेंटागन प्रिज्म ड्रॉ करना है. तो डेफिनेटली बेस के पांच जो कॉर्नर है, तो उतने ही हमारे पास जितना इसकी हाइट होगी, जितना अल्टीट्यूड ऑफ द पेंटागन प्रिज्म होगा उतनी इसकी हाइट होगी. तो पांचों कॉर्नर से अगर हम 90 डिग्री हाइट, पांचों क्या चल रही है, एजेस, ऑल फाइव एजेस आर परपेंडिकुलर टू इट्स बेस, तो पांचों एज 90 डिग्री बेस के साथ अगर हमने ऊपर एक्सटेंड कर दिए, तो डेफिनेटली वो पेंटागन प्रिज्म आपका बन जाएगा. ठीक है, तो इस मेथड से हमने पांचों एजेस को 90 डिग्री ऊपर एक्सटेंड कर दिया. इट मींस 1 से स्टार्ट होगा, ताकि कोई भी एज रहे ना, 1 से एज ले गया हम ऊपर, देन फ्रॉम 5, तो 5 से भी एज ऊपर चला गया, देन फ्रॉम 2, 2 से भी एज चला गया ऊपर, देन फ्रॉम 3, तो 3 से भी एज ऊपर लेके हम, एंड देन फ्रॉम 4, तो 4 पॉइंट से भी एज ऊपर चला गया. इज इट क्लियर? तो सारे एजेस ऊपर चले गए, 1 2 3 4 5. अब जितनी हाइट है उतनी हाइट को हमने यहाँ पे कट करवा दिया. तो सपोज ही सेड द हाइट इज 60, तो हमने यहाँ पे 60 कट करवा दी इसकी, कि ये 60 एज सपोज यहाँ पे आ गया हमारे पास. ठीक है, ये 60 एज हमने कट करवाई हाइट, तो ये 65 की एज यहाँ पे आ रहा है. देन 2 का 60 एज अगर हम लेके गए, तो 2 का पॉइंट 60 का यहाँ मिल रहा है सपोज. तो जितनी हाइट है, दैट इज अल्टीट्यूड ऑफ द प्रिज्म, उतनी हाइट हमने उसकी कट करा दी, और 4 का एज हमारे पास यहाँ पे आ गया, एंड 3 का एज हमारे पास यहाँ पे अभी और ऊपर हमें यहाँ पे मिल रहा है सपोज, लाइक दिस. ठीक है, तो जितनी हाइट है उतने उतने हमने एज को कट करवा दिया. इज इट क्लियर? और बाकी जो है वो हमने इरेज कर दिया, जितनी हाइट है उतनी एज रखेंगे, अदरवाइज ऑल पॉइंट शुड बी इरेज. सो वी हैव द 1 2 3 4 5 पॉइंट्स आ गए. अब अगेन हीट इट. अब यहाँ पे हमने लोकेशन कर दी इसकी, 1 का पॉइंट था ये, लोकेशन कर दी ताकि पॉइंट गलत ना मीट करे. ये 2 का पॉइंट था, देन ये 3 का पॉइंट था, देन 4 एंड देन 5. तो सभी पॉइंट को मार्क कर दिया ताकि मीट करते टाइम कोई प्रॉब्लम ना आए. देन मीट इट 1 to 2, देन 2 to 3, सो दैट इज 2 to 3, देन 3 to 4, देन 4 to 5. तो ऑटोमेटिकली बेस एंगल के पैरेलल इसका सेम उसी के पैरेलल एंगल आ जाएगा जैसे बेस में पॉलीगन के एजेस हैं. ठीक है, मैन लाइक दिस. तो ये हमने पेंटागन की शेप जो है पूरी ड्रॉ कर दी. अब इसमें जो एज पीछे चले गए, दैट एज शुड बी डॉटेड. नाउ
तो जो एच पीछे चला गया, अब ये अगर एच पीछे जा रहा तो ये करंट की बार आ गई, इसके साथ ये करंट और ये करंट मिल रहा सपोज, तो ये भी डॉटेड हो गए। तो ये एचिस जो पीछे चले गए थे वो अब हमारे पास क्या हो गए, वो डॉटेड हो जाएंगे। क्लियर? तो ऐसे ये पूरा पेंटागन का जो शेप है, आपको पूरी जो पेंटागन की ये कह लो कि शेप है, वो पूरी शेप ऐसे आपको नजर आनी शुरू हो जाएगी। क्लियर? सो दिस इज द आइसोमेट्रिक ड्रॉइंग ऑफ द पेंटागन प्रिज्म। So you can make the isometric drawing of the pentagon prism with this method also. Clear? Otherwise आप क्या करोगे कि center axis से height ऊपर उठा दोगे, दूसरा method क्या है, अगर दूसरे method से draw करना होगा तो उस method से आप center axis O point लिए था, तो center axis से आपने height ऊपर उठा दी like this, ये axis चली जाएगी उसकी, तो ये axis चलेगी center उसकी like this, ठीक है, तो ये axis जा रही थी ऐसे, तो सेंटर एक्सिस से हमने हाइट इसकी ऊपर उठा दी ओ पॉइंट से, ठीक है, तो जितना अब ये 30 डिग्री है, तो जितनी इसकी हाइट है उतनी हाइट हमने सपोज कट करा दी, कितनी हाइट ले रहे थे, इस स्केल जितनी हाइट ले रहे थे, तो स्केल जितनी सेंटर पॉइंट ओ यहाँ पे है, तो इतनी हाइट पे यहाँ पे टॉप का पॉइंट ओ मिलेगा आपको, यहाँ पे टॉप का पॉइंट ओ मिल जाएगा, ठीक है। दूसरा मेथड ये हो सकता है, और उसके पैरेलल सेंटर एक्सिस के पैरेलल हमने जैसे इसको 30 डिग्री लिया था एंगल को, तो यहाँ पे हम 30 डिग्री एंगल ले लेंगे ऐसे ही, तो ये सेंटर का बेस का एंगल आ गया 30 डिग्री, इसी के पैरेलल ये ऐसे चला जाएगा, इज इट क्लियर। तो ऊपर आपके पास सेंटर का एंगल आ गया 30 डिग्री लाइक दिस, तो ये दोनों एंगल आ जाएंगे, दोनों एक्सिस आ जाएंगे, एंगल नहीं सॉरी, दोनों एक्सिस आ जाएंगे और है बेसिकली एंगल पे 30 डिग्री पे, क्लियर। तो ये दोनों एक्सिस आपके ऐसे आ जाएंगे टॉप में, ठीक है। आप टॉप पे अगर एक्सिस लेके आप उसी मेथड से, जैसे यहाँ पे हमने वाई डिस्टेंस कट किया था, तो इधर से आप वाई डिस्टेंस, यहाँ से वाई डिस्टेंस कट करा दोगे फोर का, तो इधर से आपने एक्स डिस्टेंस कट किया था तो एक्स कट करा दोगे, तो ऐसे भी आप इसको करा सकते हो, और सेंटर से वन और टू, जैसे इधर कट किया था वन और टू इधर कर सकते हो, तो ये पेंटागन ऐसे भी बन जाएगा। बट ईजी बनाना है तो ईजी यही है कि 90 डिग्री आपने एक्सटेंड कर दिया, पिलर्स पांचों पिलर 90 डिग्री लगे, जितनी हाइट है उतनी कट कर दी, उनको 1 2 3 4 5 लोकेट करके आपस में मीट कर दोगे तो बेस का एंगल ही मिलेगा। क्लियर? तो ये था पेंटागन। पेंटागन क्या था ये हमारे पास, दैट इज द पेंटागन प्रिज्म, ठीक है, पेंटागन पिरामिड पकड़ लो उधर से पकड़ो, सो दैट इज द पेंटागन प्रिज्म। अब अगर उसने दिया आपका फ्रस्टम ऑफ ए पेंटागन, अब अगर वो कहता है कि फ्रस्टम ऑफ द पेंटागन, आप पेंटागन का वो फ्रस्टम मांग रहा है आपसे, ठीक है, तो फ्रस्टम में डेफिनेटली क्या होगा, जब वो फ्रस्टम मांगेगा तो फ्रस्टम में वो छोटा पेंटागन की बात करेगा, ठीक है, फ्रस्टम मांगेगा तो डेफिनेटली फ्रस्टम में वो छोटे पेंटागन की बात करेगा, ही सेड वी हैव अ स्मॉल पेंटागन इन द केस ऑफ फ्रस्टम सपोज, तो फ्रस्टम में छोटा पेंटागन जितना एच दिया उतना एच लेके पहले हमें छोटा पेंटागन बनाना पड़ेगा सेम बड़े पेंटागन के अंदर ही, या पहले कह लो कि छोटा पेंटागन बना लिया फिर बड़ा बना लिया, ऐसे कर सकते हो, तो आप एक छोटा पेंटागन बनाओगे लाइक दिस। तो अगर वो फ्रस्टम मांग रहा है फ्रस्टम का मीनिंग क्या है कि अगर वो कह रहा है कि सपोज हमारे पास पहले फुल पेंटागन था, सपोज वी हैव द पेंटागन प्रिज्म ऐसे था, और अब एज ए कटर, एक कटर उसके एक पर्टिकुलर हाइट पे कट कर गया, पर्टिकुलर हाइट पे कट कर गया कटर, ठीक है, तो फिर वो पेंटागन पिरामिड की बात कर रहा है, पर्टिकुलर हाइट पे कट कर गया, तो हाइट पे कट करने के बाद पहले मैं पूरा पेंटागन ही बना देता हूँ, पहले वो कहता है पेंटागन पिरामिड बना, सपोज पेंटागन पिरामिड बना रहा है, तो पेंटागन पिरामिड के केस में सपोज आपके पास जितनी पिरामिड की हाइट है, दैट इज जैसे प्रिज्म की हाइट 60 थी, पिरामिड की भी हाइट 60 थी, तो ये 60 हाइट हो जाएगी, पेंटागन पिरामिड अगर वो कह रहा है कि बनाना है तो 60 हाइट हो जाएगी ये पिरामिड की, ओके, सो आफ्टर दैट यू कट द हाइट 60, तो आपने ये 60 हाइट कट कर दी। अब अगर आपने ये 60 हाइट कट की तो इसके साथ अब अगर आप सेंटर पॉइंट मार्क कर दोगे, सेंटर पॉइंट ओ आ गया, तो ऑल बेस पॉइंट्स मीट विद द ओ, सारे बेस पॉइंट आप देख रहे हो कहाँ मीट कर रहे हैं, ओ के साथ मीट कर रहे हैं, तो आप सभी पॉइंटों को ओ के साथ मीट करा दोगे लाइक दिस, सो मीट विद द ओ मीन्स 1 2 O को मीट करा दिया आपने ऐसे 1 2 O, देन 2 2 O, 2 से O तक चला गया 2 2 O, देन 3 2 O, तो 3 से O तक ये डिस्टेंस चला गया 3 2 O लाइक दिस, देन 4 2 O, तो 4 से O का डिस्टेंस चला गया 4 2 O लाइक दिस, सो दिस इज द 4 2 O,
देन 520, तो 520 का भी ये पॉइंट यहाँ से ऐसे चला गया, दिस इज 520। तो ये पॉइंट ऐसे आ जाएंगे सारे O से मीट कर जाएंगे। तो बेस पेंटागन बना के अगर आपने सारे पॉइंट O से मीट कर दिए तो ये पेंटागन पिरामिड बन जाएगा आपके पास, क्या बन जाएगा, पेंटागन पिरामिड बन जाएगा। और इस पेंटागन पिरामिड में अगर टू वाली लाइन पीछे जा रही है तो ये डॉटेड हो जाएगी, जैसे वो टू वाला एज पीछे जा रहा था तो वो डॉटेड था, ये लाइन भी डॉटेड हो जाएगी। बाकी सारे एजेस आपको क्लियर एज इट इज नजर आएंगे, ठीक है। तो आपके पास ये दो दो कॉर्नर ऐसे बड़ा पेंटागन कॉर्नर वाइज ऐसे है, तो आपके पास ये दो ट्रायंगल तो नजर आएंगे ही आएंगे, एग्जैक्ट दो ट्रायंगल तो नजर आएंगे। ये डायरेक्ट दो ट्रायंगल है, 3-2 एंड इधर 4-3-2 और ये 5-4-2 वाला। और इधर वाला ट्रायंगल भी आपको एंगल पे होता हुआ ये थोड़ा सा ट्रायंगल ये भी नजर आएगा, एंड दैट वन इज द 5-1-2 वाला, ठीक है। और इधर जो पीछे एक ट्रायंगल छुप गया वो था हमारे पास 1-2-2 वाला ट्रायंगल, और इधर पीछे का ट्रायंगल 3-2-2 का ट्रायंगल ये पीछे छुप जाएगा। तो ये हमारे पास दो ट्रायंगल का मींस एक एज 2-2 वाला पीछे पूरा छुपा हुआ उसके साथ ट्रायंगल का एरिया, दूसरे एज तक जो जाता है 3 तक वो एरिया छुपा हुआ नजर आएगा, और 3 के बाद फिर इधर शुरू हो जाता है ये एरिया 3-2-4 के साथ शुरू हो जाता है, तो वो डार्क आ रहा 3-2-4-2-0 और सामने का तो पूरा दिख ही रहा है आपको 4-5-2-0 वाला, और इधर वाला भी स्लॉट एज का जो है 5-1 वाला 5-1 के साथ ओ वाला एरिया दिखेगा, ठीक है। तो ये पिरामिड का आपको केस आ जाएगा, अगर पिरामिड पेंटागन पिरामिड बनाना है तो वो भी आपका ऐसे बन जाएगा। अब वो कह रहा है कि पिरामिड एक पर्टिकुलर हाइट पे कट कर गया, एक पर्टिकुलर हाइट पे 60 हाइट थी तो वो 40 हाइट पे कट कर गया थ्रू कटर एज अ फ्रस्ट। तो अब इस कटे हुए पिरामिड का जो आप है वो शेप बनाओगे, तो इसका बेस पेंटागन है, ठीक है, टॉप भी इसका पेंटागन है, बेस भी पेंटागन है यू कैन सी, और टॉप भी इसका क्या है पेंटागन है। तो अब आपको ऊपर भी एक छोटा पेंटागन मिलेगा, और नीचे वाले बेस एच का उसने एच दिया था सपोज वो कह रहा था 40 है, ठीक है, एंड आफ्टर दैट इट कट एट द हाइट ऑफ 50 mm पे कट किया, और ऊपर के पेंटागन का एच वो जो कह रहा है वो कह रहा कि वो आपको तो जो है वो 25 मिल रहा है ऊपर का एच 25, या ये कह रहा कि 20 मिल रहा है ऊपर का एच, ये वाले छोटे पेंटागन का एक एच 20 मिल रहा है। तो सभी छोटे पेंटागन के सभी एच कितने होंगे 20, क्योंकि एज ए फर्स्ट ऑफ कट किया है, ठीक है। तो हमने 20 एच लेके एक छोटा पेंटागन, ये रेड वाला पेंटागन था तो इसलिए मैंने रेड वाले मार्कर से ये छोटा पेंटागन रेड बना दिया एक्सपोज, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैंने पॉइंट कोडिंग कर दी उसकी, मीन्स 1-2A, 2-2B, 3-2C, 4-2D एंड 5-2E, तो सारी कोडिंग होगी हमारे पास, ठीक है, सारी कोडिंग होगी। अब हमारे पास ये सेंटर पॉइंट O आ रहा है, यहाँ पे ध्यान से देखो सेंटर पॉइंट O आ रहा है, यहाँ पे हमारे पास O सेंटर पॉइंट आ गया। तो अब हमें यहाँ पे जो है सेंटर पॉइंट O से AB का और O से D का डिस्टेंस पहले पिक करना है, क्योंकि इन डिस्टेंस को अपोजिट एक्सिस पे हमने कट करना है। तो डेफिनेटली इस तरफ ही आपको E2C ही दिखेगा, अगर मैं ये डिस्टेंस यहाँ से वैसे ही लूँ जैसे पहले हमने लिया था, तो E2C डिस्टेंस आपको यहाँ पे ये नजर आएगा दिस वन। अगर मैं इसका बॉक्स बना देता हूँ गेम वैसे ही, तो ये बॉक्स बनेगा एक ऐसा सीट, तो सेम ऐसा बॉक्स बन जाएगा जैसे हमने पहले पेंटागन को एक बॉक्स में रख के ड्रॉ किया था। तो यहाँ पे ये बॉक्स हमें ऐसा एक बॉक्स मिलेगा लाइक दिस, ठीक है। तो इस बॉक्स में हमारे पास ये डिस्टेंस अब क्या हो जाएगा, ये क्रॉस कॉर्नर रेड का डिस्टेंस हो गया, और इसी बॉक्स में हमारे पास फ्लैट एज का डिस्टेंस हो गया क्रॉस फ्लैट, ठीक है, मतलब ई और बी सी का ये डिस्टेंस हो जाएगा इसमें। तो इट मीन इस कॉर्नर में इसमें हमारे पास छोटा पेंटागन है ना, यस, तो ये वाला डिस्टेंस हो जाएगा दिस वन, दैट डिस्टेंस दैट इज ई टू सी, तो ये डिस्टेंस हमें मिल जाएगा स्मॉल पेंटागन में, ये वाला डिस्टेंस दिस वन, दैट डिस्टेंस इज ई सी। तो ई सी का डिस्टेंस इसमें जैसे हमने पहले पेंटागन में लिया था ऐसे ई सी का डिस्टेंस आपके पास ये आ जाएगा, और ई सी का डिस्टेंस में आपको यहाँ पे मिल गया डिस्टेंस एक्स, ठीक है, एक्स वन कह लो, वो एक्स था एक्स वन कह लो, और इधर आपको ये डिस्टेंस मिल गया इसमें दिस डिस्टेंस एस ए वट, दिस डिस्टेंस इज ए वाई वन, तो ये वाई वन मिल गया, वाई वन और एक्स वन, इज इट क्लियर, वाई वन और एक्स वन। तो अब आपने सेंटर पॉइंट ओ मार्क कर ही दिया, ओ से डी का डिस्टेंस पिक करोगे, तो डी का डिस्टेंस आपने यहाँ पे कट करवा दिया, ऐसे डी का डिस्टेंस यहाँ पे आ गया, सो दिस इज द डिस्टेंस ऑफ डी सपोज।
तो ये डी का डिस्टेंस आ गया। ऐसे अपोजिट सेंटर से ए बी का डिस्टेंस ले लोगे आप फटाफट, तो सेंटर से ए बी का डिस्टेंस ये आ गया हमारे पास दिस वन, तो ये अपोजिट पॉइंट का डिस्टेंस ये आ गया एसी का। अब सेंटर लाइन के पैरेलल ये ए बी है, वर्टिकल एक्सिस के पैरेलल ए बी है, तो इसके पैरेलल इसका एज आएगा 30 डिग्री पर, तो 30 डिग्री पर ये एज स्पोज ऐसे चला गया, ये एज आपका ऐसे चला गया 30 डिग्री, ठीक है, एट द सेम एज। तो अब हमने ये ए और बी का डिस्टेंस कट किया, सेंटर से जितना ए होगा उतना ही सेंटर से, जितना ए होगा उतना ही सेंटर से बी होगा, तो ए के पास डिस्टेंस लेके हमने इधर भी कट करा दिया और सेम हमने इधर भी कट करा दिया, तो इधर लोकेट हो गया पॉइंट हमारे पास विच वन ए, और इधर पॉइंट लोकेट हो गया विच वन बी। सो ए बी दोनों पॉइंट हमारे पास यहाँ पे लोकेट हो गए, ए एंड बी, इज इट क्लियर। तो ए बी लोकेट हो गए, अब हमें डिस्टेंस चाहिए, ए बी आ गया और डिस्टेंस डी भी आ गया हमारे पास, ए बी भी आ गया और डी भी आ गया, इज इट क्लियर ना, ए और डी दोनों डिस्टेंस अब हमारे पास आ गए। अब हमें चाहिए डिस्टेंस ई, डिस्टेंस कौन सा चाहिए ई, तो ई कितना ई एक्स वन, एक्स वन है ई, कितना डिस्टेंस है ई एक्स वन है हमारे पास, तो एक्स वन हमारे पास अब कहाँ पे आएगा, डेफिनेटली एक्स वन का डिस्टेंस लोकेट करने के लिए हम क्या करेंगे, जहाँ तो हम यहाँ से ए से ई तक कंपस ओपन करेंगे और डी से ई तक खोल के इसको कट करा देंगे, ठीक है, लेकिन ये थोड़ा सा टफ प्रोसेस हो जाएगा, तो मैं पहले स्क्वायर ही ले लेता हूँ टोटल ताकि आपको प्रॉपर ई लोकेट हो जाए। तो ये स्क्वायर की लेंथ थी हमारे पास, तो अगर मैंने स्क्वायर बनाने की कोशिश की तो ये स्क्वायर 30 डिग्री पे ऐसे आ जाएगा लाइक दिस। चलो डी का पॉइंट स्क्वायर को छोड़ो, क्या करना है हम इसका सीधा सेंटर पॉइंट लेते हैं, सेंटर पॉइंट को मार्क करके हमारे पास वो स्क्वायर का डिस्टेंस कहाँ मार्क होना है वो आ जाएगा। तो मैंने सेंटर पॉइंट इसका वर्टिकल सेंटर ऐसे मार्क कर लिया, सपोज इसका वर्टिकल सेंटर आ गया दिस वन वर्टिकल सेंटर, एंड फ्रॉम दैट सेंटर आई कैन लोकेट द डिस्टेंस इजीली, ठीक है, ये सेंटर मेरे पास वर्टिकल आ गया था, वर्टिकल सेंटर से ये डिस्टेंस चला जाएगा हमारे पास ए का डिस्टेंस। तो ये पॉइंट आ गया हमारे पास कि ये सेंटर से कितना, क्योंकि इसी पे आपको इसी वर्टिकल सेंटर पे आपको मिल रहा है पॉइंट ई, ई जहाँ मिल रहा है वहां मिल रहा है एक्स वन, तो ये डिस्टेंस सेंटर से आ गया ये वाला, ठीक है, ई जहाँ मिल रहा है वहाँ ई पॉइंट का डिस्टेंस मैंने सेंटर से ले लिया ये, या ओ से कह लो ये ई वाले एज का डिस्टेंस ले लिया, तो ये डिस्टेंस लेके मैंने सेंटर से इधर भी कट करा दिया और ऐसे अपोजिट साइड मुझे पॉइंट ई के बाद इधर सी भी मिलेगा, तो दोनों तरफ मैंने कट करा दिया, तो पैरेलल टू दिस लाइन मैंने दोनों तरफ जो है वो लाइन एक लाइन ड्रॉ कर दी उसको पॉइंट लोकेट करने के लिए, एंड दैट इज अगेन व्हाट, दैट इज अगेन 30 डिग्री। तो ये लाइन अब हमारे पास आ गई, इस लाइन से मैं डिस्टेंस उठा लूंगा, इस लाइन से ये डिस्टेंस मैं उठा सकता हूँ ये ई का, या ये कह रहा हूँ कि डी से एक्स वन का डिस्टेंस मैंने उठा लिया, तो डी का पॉइंट ये आ रहा था, मेरे को डी को भी थोड़ा लोकेट करना ही पड़ेगा क्योंकि तो डी के पॉइंट को डायरेक्ट आप मार्क करोगे, तो जहाँ फिर ये कह लो कि ये सेंटर से ई का डिस्टेंस ये उठा लो इतना डिस्टेंस, फिर देखो अगर आपने डी नहीं मार्क करना तो आप इसके सेंटर से ई का डिस्टेंस ये वाला डिस्टेंस जो है ये सेंटर लाइन आ गई थी ये वाली आ गई, और इससे फाइव की तरफ इस तरफ ई का डिस्टेंस आ रहा है कुछ, तो ये मैंने सेंटर से ई का डिस्टेंस उठा लिया ये वाला, तो ये क्योंकि मुझे ई पॉइंट लोकेट करना है, ई का डिस्टेंस जितना है उतना ही सी का डिस्टेंस होगा यहाँ से, यू कैन सी इट, तो मैंने इससे ओ वाली लाइन से इधर मार्क कर दिया उसी 30 डिग्री वाली लाइन पे, तो इधर मेरे को ई मिल गया और इधर मार्क कर दिया मैंने 30 डिग्री वाली लाइन पे, तो इधर मेरे को सी मिल गया। सो इट मीन्स विद दैट मेथड आई कैन लोकेट द पॉइंट ए बी सी, सी इधर ही मिला ना सेंटर से, सेंटर लाइन से उतरा उधर सी, एंड हेयर ई पॉइंट, तो यहाँ मुझे पॉइंट मिल गया ए बी सी डी और ई, क्लियर। मैं अभी इन पॉइंट्स को थोड़ा ब्लैक कलर से मार्क करता हूँ ताकि आपको अच्छी तरह नजर आ जाए कि कौन सा पॉइंट कहाँ पे प्रॉपर कहाँ पे मिल रहा है। तो इन पॉइंट्स को तो मैंने मीट कराया, सो आई मीट इट ए टू बी सीट, आई मीट इट ए टू बी, इट्स नॉट टफ, इजी है, बस वो डिस्टेंस वहाँ से कैसे लेने ये ध्यान रखना। देन बी टू सी, तो बी टू सी से यहाँ से मीट हो गया ये पॉइंट बी टू सी, ओके, सो बी टू सी, देन सी टू डी, सी टू डी को मार्क करवा दिया हमने, देन डी टू ई, डी से ई मार्क हो गया, एंड देन ई टू ए, तो ई से ए मार्क हो जाएगा, ठीक है। तो इस मेथड से आपके पास एक छोटी पेंटागन की ये
छोटा है, ये फ्रस्टम जो कट हो रहा था एक पर्टिकुलर हाइट पे, उसकी आपके पास ये शेप आ जाएगी। तो कितनी हाइट पे कट की हुआ, सपोज हमने वही सेंटर ले लिया, सपोज ये सर कट एट ए फ्रस्टम एट द हाइट ऑफ 60, तो 60 हाइट पे ऐसे आप ये एक एक्सिस ले लोगे 30 डिग्री, दूसरी एक्सिस ये 30 डिग्री ले लोगे, उस एक्सिस के ऊपर सेम आप एक छोटे पेंटागन का स्क्वायर ब्लॉक बना के, तो एक्स वन वाई वन डिस्टेंस जैसे बेस में कट किए थे वैसे कट करके इस छोटे पेंटागन को ड्रॉ कर लोगे। तो ड्रॉ करने के साथ साथ ही आपके पास पॉइंट लोकेट हो जाएंगे ए बी सी डी और ई, और सारे पॉइंट अब कहाँ मिल रहे हैं, सी इट, सारे पॉइंट कहाँ मिल रहे हैं, वन मीट विद ए, टू मीट विद बी, ठीक है, थ्री मीट विद सी, फोर मीट विद डी एंड फाइव मीट विद ई, अगेन वन मीट विद ए, ठीक है। तो आज ये सारे पॉइंट आपके पास उसके साथ मिल जाएंगे ए बी सी डी ई के साथ, तो इनको अगर हमने मिक्स करवा दिया सभी पॉइंट्स को, इट इज वन इक्वल टू ए। अब देखो ये जो ब्लैक वाली शेप मिलेगी आपको, ये ब्लैक वाली शेप आपको एज ए फ्रस्टम पेंटागन की मिल जाएगी, ठीक है, व्हेन द पेंटागन कट एज ए फ्रस्टम, देन ए टू वन, देन ई टू फाइव, ओके ई टू फाइव आ गया, ई टू फाइव, यस। अब टू टू बी जो है ये शेप फिर पीछे जा रही है, इसको अभी मैं ड्रॉ नहीं करता, मैं थोड़ी सी ड्रॉ कर देता हूँ ताकि आपको हल्की हल्की समझ आ जाएगी ये शेप एच कहाँ पे जा रहा है, ठीक है। अब ये डॉटेड इसकी इस तरफ आ रही है टू की तरफ ऐसे, ठीक है, देन डी टू फोर, डी टू फोर ये आ गया, डी टू फोर, ओके, एंड देन थ्री टू सी, तो थ्री टू सी ये आ गया, थ्री टू सी, इज इट क्लियर। तो अब ये जो ब्लैक वाली, अगर आप ब्लैक वाली शेप अगर आप फॉलो करोगे तो वो एज अ फ्रस्टम ऑफ ए पेंटागन पिरामिड हो जाएगा, दैट इज एज अ फ्रस्टम ऑफ द पेंटागन पिरामिड, तो वो पेंटागन पिरामिड का फ्रस्टम हो जाएगा। अब देखो यहाँ कंफ्यूज मत होना, मैंने एक ही शेप में आपको सारी शेप बनाने की समझाने की कोशिश की है, कैसे फिर देखो एक बार क्लियर करता हूँ मैं आपको। सबसे पहले हमने क्या लिया था कि वो ये आपको ओनली पेंटागनल लैमिना, सबसे पहले हमारे पास एक पेंटागनल लैमिना था, तो अगर आपने सिर्फ पेंटागनल लैमिना का आइसोमेट्रिक ड्राइंग बनाना है तो आप सिर्फ बेस वाला ये ब्लू लैमिना फॉलो करोगे, पेंटागन इस मेथड से बन जाएगा, दैट्स ऑल। अब अगर आपने पेंटागन बनाना है पिरामिड, तो बेस का सेंटर निकाल लिया, हाइट ले ली ओ तक, बेस का सेंटर निकाल के हाइट यहाँ पे ओ मीट कर रहा है हमारे पास पॉइंट, तो हाइट ओ तक ले ली हमने, ओ तक हाइट आ गई, बेस का सेंटर निकाल के ओ तक हाइट करके वन टू हो, टू टू हो, थ्री टू हो, फोर टू हो, फाइव टू हो, सबको मीट करा दिया, तो ये आपके पास क्या बन जाएगा, ये आपके पास पेंटागन पिरामिड का आइसोमेट्रिक ड्राइंग बन जाएगा, इज इट क्लियर। अब आपने बनाना है सपोज फ्रस्टम पिरामिड है, एक पर्टिकुलर 60 हाइट पे वो कट कर गया, एज ए फ्रस्टम बनाना है, तो फ्रस्टम के बाद एक्सिस के ऊपर आपने सेंटर दिया, बेस सेंटर के पैरेलल आप ये एक्सिस ले लोगे और बेस सेंटर के पैरेलल ये एक्सिस ले लोगे, क्लियर, और उस एक्सिस पे आप यहाँ से छोटे पेंटागन से उठा लोगे, ए का डिस्टेंस, बी का डिस्टेंस, सी का डिस्टेंस, डी का डिस्टेंस, ई का डिस्टेंस और डी का डिस्टेंस, तो सेंटर से वो सारे डिस्टेंस आप वहाँ वहाँ मार्क कर दोगे एक स्क्वायर बना के, जैसे बेस पेंटागन का स्क्वायर बनाया था, और उसको मीट कर दोगे वन ए टू, वन टू ए, टू टू बी, थ्री टू सी, थ्री टू सी, फोर टू डी एंड फाइव टू ई, क्लियर। तो इनको मीट कर दोगे तो ये ब्लैक शेप जो आ जाएगी, इसके अंदर जो ब्लैक शेप दिख रही है दैट इज एज ए फ्रस्टम ऑफ द पेंटागन पिरामिड। अब वो कह रहा है कि पेंटागन आपने पिरामिड नहीं प्रिज्म बनाना है, पेंटागन प्रिज्म बनाना है, तो हाइट 60 पे ही है वो प्रिज्म सपोज, तो जैसे बेस में बनाया था हमने, पूरा बेस में बना के हमने 60 हाइट पे पांचों पॉइंट, छह पांचों पॉइंटों से 90 डिग्री पिलर ऊपर उठा दिया, वन का चला गया, ठीक है, टू की लाइन चलेगी ऐसे, थ्री की लाइन चलेगी, फोर की लाइन चलेगी, फाइव की चलेगी, और उतनी हाइट कट करके 60 हाइट करके कट कर दी सब पे, यहाँ पे इस पे वन पे 60 हाइट की तो वन आ गया, देन टू पे 60 हाइट कट की तो टू आ गया, थ्री पे 60 हाइट कट की तो थ्री आ गया, फोर पे 60 हाइट कट की तो फोर आ गया, फाइव पे 60 हाइट कट की तो फाइव आ गया, सो मीट दैट पॉइंट, वन टू टू, टू टू थ्री, थ्री टू फोर, फोर टू फाइव, फाइव टू वन, तो इनको मीट कर दिया तो ये पेंटागन ऊपर भी मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आप पेंटागन प्रिज्म बना दोगे इस मेथड से, यू कैन इजीली ड्रॉ द पेंटागन प्रिज्म, इस मेथड से आप पेंटागन प्रिज्म इजीली जो है वो ड्रॉ कर लोगे, इज इट क्लियर। सो दिस इज द मेथड, विद दैट मेथड हाउ यू कैन ड्रॉ द पेंटागन लैमिना
pentagon pyramid, pentagon prism and pentagon frustum. ठीक है, pentagon prism का जो है, pentagon pyramid का जो है वो frustum. ठीक है, तो इस मेथड से आप उसका frustum भी draw कर दो. ठीक है, as a pentagon pyramid cut as a frustum, then you can easily draw it with that method. Is it clear? तो इस मेथड से आपको ये सारा कुछ इजीली कवर हो जाएगा. बेस 30 डिग्री लेके चलना है. इस चीज का ध्यान रखना कि बेस 30 डिग्री लेके चलना है आपने, और 30 डिग्री के बाद आप इसको आगे कवर अप करते जाओगे स्टेप बाय स्टेप. क्लियर है यहां तक? तो इस मेथड से आपको ये कवर हो जाएगा सारा. ठीक है, तो इस मेथड से आप फ्रस्टम पिरामिड ये सारा कुछ कवर कर दोगे कि कैसे कवर हुआ पेंटागन का पिरामिड फ्रस्टम. और ये याद रखना, ये एक तरफ आप अक्रॉस कॉर्नर लोगे, डिस्टेंस एक तरफ अक्रॉस कॉर्नर और एक तरफ अक्रॉस एच कॉर्नर, एच टू कॉर्नर लोगे और एक तरफ अक्रॉस कॉर्नर. क्लियर? ओके, अब नाउ वी स्टार्ट ए कोन. अब अगर हम कहते हैं कि एक आपने कोन बनाना है, इस है मेक ए कोन, आप एक कोन है आपके पास और कोन को आप ड्रॉ करोगे एज ए आइसोमेट्रिक ड्राइंग. तो अब सर्कुलर लैमिना का अगर वो कह रहा है ड्रॉ द आइसोमेट्रिक ड्रॉइंग ऑफ ए सर्कुलर लैमिना, सपोज ही सेड ड्रॉ द आइसोमेट्रिक ड्रॉइंग ऑफ ए सर्कुलर लैमिना, तो आपने सर्कुलर लैमिना का आइसोमेट्रिक ड्रॉइंग ड्रॉ करना है. तो जितना आप अगेन आइसोमेट्रिक है तो 30 डिग्री तो बेस चलेगा चलेगा, वो चीज तो पक्की बात है. ठीक है, 30 डिग्री इसका बेस चलेगा चलेगा दोनों तरफ से. सो मेक द एंगल 30 डिग्री बोथ साइड, तो दोनों तरफ से आप 30-30 डिग्री का पहले एंगल बना दोगे. सो दिस इज ऑल्सो 30 डिग्री दिस साइड एंड फ्रॉम दिस साइड दैट इज ऑल्सो एट 30 डिग्री. सो मेक द एंगल 30 डिग्री बोथ साइड फर्स्ट. इज इट क्लियर? तो दोनों तरफ आपने 30-30 डिग्री का ये एंगल बना देना अगर वो ड्रॉ करने को कह रहा है. तो मेक द एंगल 30 डिग्री बोथ साइड, आप 30-30 डिग्री का एंगल बना दोगे. अब जितना आपको उसका सर्कुलर लैमिना का उसने डायमीटर दिया है, जितना आपको उसने सर्कुलर लैमिना का डायमीटर दिया है, सपोज ही सेट द डायमीटर ऑफ द सर्कुलर लैमिना दैट इज, सपोज ही सेट द डायमीटर ऑफ दैट इज, सपोज हाउ मच, सपोज ही सेट द डायमीटर ऑफ द सर्कुलर लैमिना हाउ मच दैट इज गिवन, सपोज ही सेट दैट इज सपोज 40 mm. तो सर्कुलर लैमिना का वो डायमीटर कह रहा है आपको कितना है, वो 40 mm डायमीटर की बात कर रहे हैं. तो हमने क्या किया फिर, हमने 40 इधर कट करा दिया, 40 इधर कट करा दिया. ठीक है, 40-40 कट बोथ साइड एंड आफ्टर दैट वी कैन मेक दैट ए रोम्बस टाइप शेप, यू कैन से मेक दैट ए रोम्बस टाइप शेप और मेक ए 30-30 स्क्वायर, 30-30 का एक स्क्वायर हम ड्रॉ कर देंगे लाइक दिस. ठीक है, मेक द आर्क, जितना एज है 30 ओपन किया कंपास को, तो 30 एज ओपन करके हमने एक आर्क उधर ड्रॉ कर दी और ऐसे ही दूसरी आर्क हमने इस आर्क को यहाँ से कट करा दिया. तो जहाँ भी कट किया वहाँ वो पॉइंट लोकेट हो जाएगा. सो यू कैन लोकेट दैट पॉइंट एंड मीट दैट पॉइंट. ठीक है, विद द हेल्प ऑफ स्केल, इन पॉइंट को आप स्केल की हेल्प से मीट कर दोगे तो आपके पास ये 30-30 एक रेक्ट एंगल का एक स्क्वेयर का 30-30 का आपके पास एक रोम्बस तैयार हो जाएगा ऐसे. क्लियर? लाइक दिस. तो जब भी सर्कुलर लैमिना को आपने कन्वर्ट करना है किसमें, आइसोमेट्रिक ड्राइंग में, तो आप पहले जितना एज है उतना एज लेके एक आप पहले रोम्बस प्रिपेयर करोगे. फर्स्ट प्रिपेयर रोम्बस लाइक दैट. तो सबसे पहले आप एक ऐसा रोम्बस प्रिपेयर कर लोगे 30 एज लेके प्रॉपर. ठीक है, तो ये एक रोम्बस आपके पास यहाँ पे प्रिपेयर हो जाएगा. ठीक है, अगर मैं इसको 30 डिग्री एंगल देता हूँ प्रॉपर, तो आई वांट टू सी कि ये कट का अगर आप तो ये कुछ यहाँ पे आएगा ऐसे. ओके,
तो यहाँ पे एक आर्क के साथ आप एक एंगल इसका इजीली ड्रॉ कर लोगे जैसे मैंने किया है, ठीक है। ओके, तो आपने सबसे पहले जितना सर्कुलर लैमिना का डायमीटर है उतना डायमीटर देके एक रोमबस आपने ड्रॉ कर दिया, ठीक है। अब सर्कुलर लैमिना को बनाने के लिए सबसे पहले हम इसके सेंटर कर देंगे दोनों तरफ से, इस एज का भी सेंटर कर दिया हमने, सपोज ये सेंटर लाइन थी सपोज इसकी, तो ये सेंटर पॉइंट इसका प्रॉपर डिस्टेंस के साथ ही ले लेता हूँ, सेंटर इसका कहाँ आ रहा है, तो ये डिस्टेंस है हमारे पास 24 है, सपोज 30 था तो 15 पे सेंटर आ गया हमारे पास, ठीक है। तो ऐसे इधर 15 पे सेंटर ही आ गया सपोज, तो मान द सेंटर, ठीक है। ऐसे 30 एज था तो सेंटर कहाँ पे आ गया, 15 पे, ठीक है ना। 30 एज था तो सेंटर कहाँ पे गया, 15 पे। ऐसे इधर 30 एज है तो सेंटर कहाँ पे गया, 15 पे सेंटर हमारे पास यहाँ पर, ठीक है। तो ये मैंने पहले सेंटर मार्क कर दिया दोनों की तरफ से, ठीक है। दोनों तरफ से मीन सेंटर मार्क हो गया मैंने, ये एज भी थोड़ा ज़्यादा हो रहा है एक्चुअली, आई एम नॉट ए ड्राफ्टर प्रॉपर हियर, आई नो तो ये ऐसे आपके पास एक रोम्बस टाइप शेप आ जाएगी लाइक दिस, तो ये शेप कुछ ऐसे आ जाएगी। अब मैंने सेंटर मार्क कर दिया तो पैरेलल टू बेस 30 डिग्री मैंने इस एज से ये लाइन ड्रॉ कर दी, तो ये सेंटर लाइन चलेगी मीन सेंटर एक्सिस चलेगी इसकी यू कैन से, और ऐसे ही पैरेलल 30 डिग्री मैंने यहाँ से इससे ये जब मार्क की तो ये सेंटर एक्सिस कुछ यहाँ पे ऐसे चली जाएगी लाइक दिस। तो मैंने पहले फिर देखो जितना हमारे पास सर्कुलर लैमिना का एज है उतना एज लेके हमने पहले एक रोम्बस शेप तैयार कर दी, ठीक है। 30x30 का एक स्क्वायर तैयार कर दिया जो 30 डिग्री दोनों तरफ है, 30 डिग्री एंगल लिया, 30x30 का एज लिया, ठीक है। उसके बाद हमने 15x15 का सेंटर ले लिया, एज 30 था तो सेंटर 15 पे आ गए, तो 15 पे एज लेके हमने एक्सिस ड्रॉ कर दी, ठीक है। वन साइड एक्सिस एंड अदर साइड एक्सिस, एक्सिस आल्सो एट 30 डिग्री पैरेलल टू दिस, क्लियर जी यहां तक। अब इसमें देखो क्या करना है, ध्यान से समझना। अब हमने क्या किया आफ्टर दैट 22, मैंने एक तरफ से ऊपर का टिप लिया, देखो ऊपर का टिप मैंने कैरी किया यहां से, सपोज ऊपर के टिप कैरी करने का मतलब है कि वहां पे मैंने पॉइंट लगा दिया ऊपर के टिप पे, तो ये ऊपर का टिप था तो यहां पे मैंने एक पॉइंट लगाया, और इस पॉइंट को जहां नीचे सेंटर है दोनों तरफ ये और ये सेंटर लाइन है वहां से मीट करा दिया मैंने, प्रोजेक्शन ले ली, प्रोजेक्शन लाइन मींस एक्सटेंशन लाइन, लाइट लाइन ड्रॉ कर दी मैंने लाइक दिस दोनों तरफ से ऊपर कॉर्नर से, तो ऊपर कॉर्नर से अगर मैंने इसको मार्क किया ऐसे तो उसके साथ मैंने नीचे वाली लाइन के साथ इसको मीट करा दिया प्रोजेक्शन लाइन के साथ मींस लाइक दिस, तो ये लाइन आ गई ऊपर कॉर्नर से, ऐसे इस तरफ ये लाइन आ गई, इज इट क्लियर। दोनों तरफ मैंने लाइन लगा दी, तो इट मीन्स एक तरफ से मैंने ए की शेप दे दी, ए की शेप दे दी, ए अल्फाबेट की शेप दे दी, ऐसे नीचे वाले कॉर्नर को फॉलो करूंगा और ऊपर वाले दोनों मैं जो सेंटर लाइन में है जो उसके एज के सेंटर है उनसे मीट करूंगा। तो दूसरी तरफ से मैंने कौन सी शेप दे दी इसको, दूसरी तरफ से अगर मैं बोलूं तो मैंने बी की शेप दे दी, एक तरफ ए और दूसरी तरफ मैंने बी की शेप बना दी, ठीक है। ऐसा करने पे क्या हुआ कि ऐसा करने पे मेरे पास 4 सेंटर लोकेट हो गए, ऐसा करने पे मेरे पास 4 सेंटर आ गए, सपोज सेंटर वन देन अपर इसमें सेंटर वन इज हियर ऑन द टिप ऑफ ए, सेंटर टू कहां पे आया, जहां पे ए और बी की लेग्स आपस में इंटरसेक्ट कर रही है, तो यहां पे सेंटर टू आ गया, सेंटर पॉइंट टू आ गया, और ऐसे ही बी के टिप पे नीचे कॉर्नर पे पॉइंट थ्री आ गया, और इधर जहां पे ए और बी की लेग फिर इंटरसेक्ट कर रही है वहां पे मेरे पास सेंटर 4 आ गया, तो मेरे पास 4 सेंटर आ गए, मैंने 4 सेंटर लोकेट कर दिए। देखो कहां कहां पे, जहां 2 सेंटर वहां पे आए जहां ए और बी की टिप है, और 2 सेंटर वहां पे आए जहां ए और बी की लेग्स आपस में इंटरसेक्ट कर रही है, तो 4 सेंटर मैंने लोकेट कर दिए 1 2 3 4, इसलिए इस मेथड को हम बोलते हैं 4 सेंटर मेथड। हम 4 सेंटर यूज कर रहे हैं इसको इस केस में, किस केस में, सर्कुलर लैमिना को
कन्वर्ट करने में, आइसोमेट्रिक व्यू ऑफ द सर्कुलर लैमिना बनाने में हम चार सेंटर फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, चार सेंटर्स को लोकेट कर रहे हैं, इसलिए हम इस मेथड को बोलते हैं फोर सेंटर मेथड। इज इट क्लियर? अब देखो इसमें क्या करना है, अब आप टिप वन पे कंपस, वन सेंटर पे कंपस की नीडल रखोगे ऐसे, जहां पे एक ही टिप है और जहां पे मैक्सिमम एक ही लेग ओपन हो रही है वहां तक इसको आप ओपन करोगे, वन पे रखोगे और एक ही लेग जहां तक ओपन हो रही है वहां तक ओपन करके आप आर्क को रोटेट करा दोगे ऐसे, लाइक दिस। तो डेफिनेटली ये टू वाले पॉइंट को जाके, मतलब एक ही दूसरी लेग को जाके कट करेगी ऐसे। ऐसे नीचे से आप यहाँ पे कंपस की टिप रखोगे, कंपस की नीडल रखोगे कहाँ पे, सेंटर थ्री पे, और आप खोलोगे जहां पे बी की मैक्सिमम लेग ओपन हो रही वहां तक, और वहां से आप उसको क्या करोगे, वहां से आप उसको रोटेट करा दोगे और ये डेफिनेटली दूसरी तरफ बी की लेग जहाँ एंड हो रहा है वहां जाके मिलेगी, लाइक दिस। तो ऐसे आपने दोनों आर्क मार्क करा दी। फिर देखो कंपस की नीडल वन पे रखी आपने, ये पॉइंट आपके पास वन था, वन पे कंपस की नीडल रखी और ए के एंड लेग तक ओपन किया और उसको हमने रोटेट करा दिया ऐसे, ठीक है, तो वो ए की दूसरी लेग को जाके आर्क कट की, तो ये बेस आर्क बन जाएगी। ऐसे थ्री पे कॉर्नर पे हमने कंपस का नीडल रखा और बी की मैक्सिमम आउटर लेग तक ओपन किया, रोटेट किया आर्क, और ये बी की दूसरी लेग को जाके आर्क मिलेगा, तो ये अपर आर्क बन जाएगी एलिप्स की, ठीक है, क्योंकि सर्कुलर लैमिना आपको आइसोमेट्रिक में क्या दिखेगा, आइसोमेट्रिक में आपको एलिप्स नजर आएगा, क्यों, क्योंकि हम प्रोजेक्शन ऑफ लैमिना में देख चुके हैं कि व्हेन द सर्कुलर लैमिना इज पैरेलल टू एनी प्लेन देन दैट इज एज अ सर्कल, बट व्हेन द एंगल इज इंक्रीज देन द शेप ऑफ द लैमिना इज डिक्रीज। तो एंगल इसमें आप दोनों तरफ मिल रहा है, एक्स की तरफ से भी वाई की तरफ से भी 30 डिग्री, तो वो जो शेप है वो आपको एक सर्कुलर लैमिना की एलिप्स नजर आनी शुरू हो जाएगी। इज इट क्लियर? तो इवन एक्स की तरफ से, जेड की तरफ से भी और वाई की तरफ से भी आपको तीनों तरफ से 30 डिग्री एंगल मिल रहा है, क्योंकि आइसोमेट्रिक ड्राइंग आप ड्रॉ कर रहे हो इसमें 30 डिग्री एंगल होता है, बेस में हम समझ चुके हैं। अब आपने क्या किया, नाउ वी ओपन द कंपस, अब हम कंपस कहाँ तक ओपन करेंगे, अब हम कंपस ओपन करेंगे जहाँ पे ए और बी के लेग्स इंटरसेक्ट हो रही थी, इट मीन्स ऑन द सेंटर पॉइंट टू, सेंटर पॉइंट टू तक कंपस ओपन किया और हमने जो अपोजिट जहां पे वी की लेग खत्म हो रही है वहां तक ओपन करके इसको ऐसे रोटेट कराया, लाइक दिस। तो जब ये रोटेट करेगी तो डेफिनेटली इसको आके ये कट करेगी यार कैसे, ठीक है, जब हमने इसको रोटेट कराया तो ओपन वहां तक करके जब हम इसको रोटेशन देंगे तो ये आप डेफिनेटली वहां पे आके कट करेगी आपके पास, ठीक है। तो इसको हम यहाँ से रोटेशन दे रहे हैं सीट, यहाँ से इतना ओपन किया हमने एंड देन आफ्टर दैट वी रोटेट इट, तो अब हम रोटेशन दे रहे हैं ऐसे, तो ये लेग यहाँ पे आके आपका मीट करेगी आर्क ऐसी आके यहाँ पे, ठीक है, तो ये आर्क आपकी बेस आर्क इधर से आ जाएगी ऐसे। इस तरफ हमने ओपन किया, इस तरफ हमने ओपन किया इसको और रोटेशन दिया ओपन करके लाइक दिस। तो एक्चुअली यहाँ पे मेरे बाजू में रॉड डली है थोड़ी, तो प्रॉपर आर्क लेनी मुश्किल हो जाती है इस तरफ मेरे को, बट एनीवे ट्राई। तो यहाँ पे हमने ओपन किया यहाँ तक इसको एंड आफ्टर दैट वी रोटेटेड, तो हमने इसकी रोटेशन दी ऐसे लाइक दिस। तो ये आर्क इस तरफ से आके प्रॉपर आपको यहाँ पे प्रॉपर आर्क कंपस किया पे यहाँ पे भी गया। अगर आप ये फोर सेंटर अच्छी तरह रोटेट कर रहे हो प्रॉपर, तो ये प्रॉपर आर्क इसके साथ आती ही यहाँ मीट करती नजर आएगी, पहली आर्क के साथ ही प्रॉपर कंसाइड होगी एक ही डायरेक्शन में, प्रॉपर लगेगा कि एक ही आर्क रोटेट हो रही चारों तरफ, तो आपके पास ये आर्क ऐसे रोटेट हो जाएगी। यू कैन लोकेट इट, ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा सेंटर होगा, सेंटर को लोकेट कर दो ताकि आपको समझने में प्रॉब्लम आए दोबारा इसको। तो ये बी की लग जा रही थी, ये ए की लग जा रही थी जैसे, तो आपस में जहाँ इंटरसेक्ट हो रही है दोनों ए और बी की, तो वहाँ पर हमारे पास सेंटर लोकेट हुए थे वन टू, देन फ्रॉम दिस साइड वी हैव द सेंटर थ्री एंड फ्रॉम दिस साइड वी हैव द सेंटर फोर, तो चार सेंटर लोकेट हो गए नहीं, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, तो इसीलिए इस मेथड को हम बोलते हैं फोर सेंटर मेथड। सो विद दैट मेथड यू कैन इजिली ड्रॉ द
सर्कुलर लैमिना इन द आइसोमेट्रिक ड्रॉइंग। अब यही सर्कुलर लैमिना अगर उसने दिया था आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन में, तो हमने जो इसका ये एच कट किया था, ये कितना कट किया था 30, बिकॉज द 30 इज द डायमीटर ऑफ द सर्कुलर लैमिना। अब अगर ये एच हम दोनों तरफ 30 का 81.65% कट कर देते हैं, तो डेफिनेटली ये पूरा सर्कुलर लैमिना आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन में कन्वर्ट हो जाता, ठीक है। आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन किया वो ऑब्जेक्ट हो जाता था, ठीक है। तो ये पूरा सर्कुलर लैमिना की जो प्रोजेक्शन थी वो आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन हो जाती, ठीक है। तो अभी हमने 30 का 30 कट किया तो वो गया आइसोमेट्रिक ड्रॉइंग, ठीक है। तो अगर 30 का 81.65% ले लेते तो ये पूरा सर्कुलर लैमिना का जो फिगर है एलिप्स में नजर आ रहा है, ये आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन में कन्वर्ट हो जाता, क्लियर। अब वो कह रहा है सपोज एक कोन है, अब वो कह रहा है सपोज यू हैव अ कोन एंड मेक द कोन। अब ध्यान से समझना, बड़ा फटाफट समझ आएगा। मेक द कोन और कोन की एक्सिस का जो जा रही है सेंटर पॉइंट से, सेंटर पॉइंट ऑलरेडी हमने लोकेट कर दिया था, ये हमारा सेंटर पॉइंट एक्सिस पॉइंट था, ये हो गया सेंटर पॉइंट O। तो यहाँ पे सेंटर पॉइंट O था हमारे पास, तो यहाँ से एक्सिस हम ऊपर ले गए, 90 डिग्री हम एक्सिस ऊपर ले गए ऐसे, like this, so we make the 90 degree axis like this and meeting with the O. तो यहाँ O के साथ इसका tangent point, O के साथ याद रखना, O के साथ इसका tangent point अगर हम meet कर देते हैं ऐसे, meet with the tangent of the O like this, तो ये पूरा का पूरा केस क्या हो जाता, ये पूरा केस हो जाता आइसोमेट्रिक ड्राइंग ऑफ ए कोन, आइसोमेट्रिक ड्राइंग ऑफ ए कोन। तो ये आइसोमेट्रिक ड्राइंग ऑफ ए कोन आपके पास बन जाता है, क्लियर। इसमें जो एलिप्स का पार्ट, कोन का जो पार्ट मैक्सिमम डायमीटर सेंटर टू सेंटर नजर आएगा, जो पीछे छुपा हुआ डायमीटर है वो कोन का आपको ये वाला पीछे का आर्क नजर नहीं आएगा, ऐसे ऐसे ही 30 डिग्री टिल्ट होगी, तो यही आर्क नजर आएगी, ये पीछे की ऊपर वाली आर्क नहीं नजर आएगी जो ऊपर चलेगी, टिल्ट होगा। तो ये पीछे वाले जो आर्क है आफ्टर द टेंजेंट इट शुड बी डॉटेड, तो ये डॉटेड हो जाएगी, दैट इज द हिडन एज हो जाएगा ये, सो इट शुड बी डॉटेड, क्लियर। तो ये दैट इज द आइसोमेट्रिक ड्रॉइंग ऑफ ए कोन। अब इसी कोन का आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन बनाना होता तो 30 एच का 81.65% कट कर देते, जितना उसका आल्टीट्यूड जितनी हाइट दी है हाइट का भी 81.65% कट कर देते, तो ये पूरा कोन आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन में कन्वर्ट हो जाता, इज इट क्लियर। लेकिन अब वो कह रहा है कि एक पर्टिकुलर हाइट पे एज ए फ्रस्टम एक्सपोज, एक पर्टिकुलर हाइट पे एक कटर एक पर्टिकुलर हाइट पे, जैसे लास्ट केस में पिरामिड ने कट किया था पेंटागन में, एक पर्टिकुलर हाइट पे एज ए फ्रस्टम कट कर गया वैसे एज ए फ्रस्टम, तो पर्टिकुलर हाइट दी है, ठीक है। अब वो पर्टिकुलर हाइट पे वो कह रहा है टोटल हाइट कितनी थी उसकी, सपोज 60, और पर्टिकुलर हाइट वो कह रहा है 40 पे कट कर रहा है, पर्टिकुलर हाइट दे रहा है वो 40 पे कट कर रहा है, तो इट मीन्स 40 पे हमने ये पॉइंट ले लिया, सपोज 60 थे तो ये पॉइंट 40 पे था, तो 40 पे पैरेलल टू बेस फटाफट हमने उसी मेथड से पैरेलल टू बेस ये एक्सिस ले ली, मीन्स 30 डिग्री ये एक्सिस चलेगी, इसी मेथड से ये एक्सिस 30 डिग्री इधर चलेगी। इट मीन्स अब हमें एज ए फ्रस्टम में भी ऊपर क्या मिलेगा, एक छोटा सर्कल मिलेगा, और वो छोटा सर्कल जो है एज ए फ्रस्टम सर्कल जो मिल रहा है वो सर्कल हमें क्या शो करना है, अब यहाँ पे वो एलिप्स बनाना है, तो जैसे नीचे एलिप्स बनाया था वैसे ऊपर एलिप्स बन जाएगा। अब नीचे का एलिप्स वो कह रहा है कि डाया था सपोज 30, ऊपर के एलिप्स में वो कह रहा है कि डाया सपोज है 20 डाया मिल रहा है ऊपर के एलिप्स में सपोज, ठीक है। तो सेंटर से भी हमने क्या किया 10 चारों तरफ हमने मार्क कर दिया, तो सेंटर से 10 ही होगा चारों तरफ ना, तो 10 मैंने चारों तरफ सेंटर से अब इसको पहले मार्क कर दिया लाइक दिस, ठीक है। सेंटर के ऊपर 10 का मार्क हो गया पॉइंट, और आफ्टर मार्क द पॉइंट वी मीट द ऑल पॉइंट्स, ठीक है। तो यहाँ पे हमने सभी पॉइंट्स के पैरेलल 30 डिग्री मीट करके एक नीचे की तरह हमने यहाँ 30 डिग्री पैरेलल इसके करके 30 डिग्री लाइन यहाँ पे आ गई, तो जैसे हमने एक नीचे रोम्बस बनाया था ऐसे एक ऊपर भी हम रोम्बस टाइप शेप 30-30 डिग्री के पैरेलल करके ऊपर भी हम ऐसे ड्रॉ कर देंगे लाइक दिस, तो ऊपर भी एक शेप रोम्बस की शेप हमारे पास ऐसे आ जाएगी डेफिनेटली इस केस, तो ऊपर भी हमारे पास रोम्बस बन गया है इस केस में से, जैसे हमने नीचे बनाया।
इज इट क्लियर? मैं बिल्कुल लाइट बना रहा हूँ ग्रीन कलर का ताकि आपको प्रॉपर नजर आ जाए, कोई ऐसा समझ आ जाए दूसरा भी अगर फॉलो करना है इसमें। तो ये बन गया। तो ऊपर भी हम फिर क्या करेंगे, ऊपर अगेन हम फोर सेंटर मेथड अप्लाई कर देंगे जैसे हमने नीचे किया था। सो वी अप्लाई द फोर सेंटर मेथड अगेन इन द अपर साइड ऑल्सो। तो यहाँ से फोर सेंटर मेथड की हमने ये लाइन ले ली हमने ऐसे सपोज, ये लाइन ले ली हमने फोर सेंटर के लिए, ए बना दिया मीन्स एक तरफ से, और एक तरफ से हमने क्या बनाना था वी का शेप, तो दूसरी तरफ से हमने वी का शेप ये बना दिया लाइक दिस। इज इट क्लियर? तो उसी मेथड से जैसे हम आर्क लेते हैं तो उसी मेथड से हमने इस आर्क को सपोज आपको समझाने, उसी मेथड से हमने मैक्सिमम यहाँ तक ओपन किया कंपास और इस आर्क को हमने यहाँ से रोटेट करा दिया लाइक दिस। तो ये आर्क मैक्सिमम रोटेट हो जाएगी ऐसे। तो ये ऊपर दूसरी लाइक पर जाती हुई मिलेगी प्रॉपर ऐसे, यहाँ पे हमने रख के मैक्सिमम यहाँ तक ओपन हुआ कंपास, उसको रख के हमने इसको नीचे वाली अच्छा पाए स्केल छोटा। तो ये पहले की आर्क हमने रोटेट करा दी ऐसे नीचे से, ये मैक्सिमम जहाँ पे ए की लेग बी की लेग खत्म हो रही है इधर मिलेगी। ऐसे ही आप बेस पे हमने ऊपर किया और ओपन किया अप टू द बेस ऑफ मीन्स जहाँ ए की लेग खत्म हो रही वहाँ तक ओपन किया एंड रोटेटेड जैसे हमने बॉटम में बनाया था सिंपल। तो ये आर्क रोटेट होती यहाँ पर दोनों आर्क मिल गई ऊपर और नीचे, और ऐसे ही कंपास इधर रख के इधर से रोटेट कराएंगे तो ये आर्क कुछ ऐसे मिल जाएगी हमें लाइक दिस। ऐसे इधर से रोटेट कराएंगे तो ये आर्क हमें ऐसे मिल जाएगी लाइक दिस। ठीक है, तो दोनों तरफ से ये आर्क हमें मिल जाएंगे ऊपर भी। ठीक है, ठीक है, तो दोनों तरफ हमें आर्क मिल गई ऊपर भी और नीचे भी, ये आर्क दोनों तरफ ऐसे रोटेट होती हुई मिलेंगी लाइक दिस। ठीक है, तो दोनों तरफ आर्क मिल गई, कहाँ पे फोर सेंटर पे रखे इट मींस दैट इज द सेंटर ए सपोज, देन हियर सेंटर बी, हियर सेंटर सी, हियर सेंटर डी। तो ए बी सी डी को रख के वहां पे आर्क रोटेट की जैसे हमने बॉटम में की थी। तो ये आर्क हमें ऊपर और नीचे दोनों तरफ रोटेट करती हुई ऐसे मिल जाएगी लाइक दिस। ठीक है, अब इस आर्क का जैसे टिप का टेंजेंट मीट किया था ना, तो इस आर्क में जो ये आर्क आ रही है आर्क का टेंजेंट आर्क के साथ मीट करेगी ऐसे। अगर आर्क का टेंजेंट आर्क के साथ मीट कर दिया हमने ऐसे, तो ये हमारे पास फ्रस्टम ऑफ कोन बन जाएगा एट द हाइट ऑफ 40 mm। तो दिस इज द फ्रस्टम ऑफ ए कोन। तो ये फ्रस्टम ऑफ कोन आपके पास ड्रॉ हो जाएगा एट द हाइट ऑफ 40 mm। Is it clear? और अगर आपने सपोज सिलेंडर बनाना है, फ्रस्टम ऑफ कोन नहीं बनाना आपने, सपोज यू वांट टू मेक ए सिलेंडर, आप अगर सिलेंडर बनाना चाहते हो, सिलेंडर बनाना चाहते हो, तो सपोज अगर ऊपर का हिस्सा छोड़ दूँगा तो ये बॉटम का सिलेंडर का टॉप बना दिया था मैंने, तो अब अगर मैं सिलेंडर का बेस भी ड्रॉ कर दूँ तो बेस कैसे ड्रॉ करेंगे, जितनी सिलेंडर की हाइट है डेफिनेटली उन कॉर्नर से हाइट के लिए मैं एक्सटेंड कर दूंगा पॉइंट्स को नीचे की तरफ, तो जितनी हाइट है वो सारे पॉइंट नीचे की तरफ एक्सटेंड हो जाएंगे ऐसे जितनी सिलेंडर की हम हाइट फॉलो कर रहे हैं। ठीक है, और दैट हाइट इज गिवन सपोज, जितनी हाइट गिवन है मैंने उतना उतना उसको कट कर दिया सपोज, इधर कट हो गया ये हाइट वाइज ऐसे इधर कट हो गया ये, और ऐसे ये हाइट वाइज इधर कट हो गया। ठीक है, और इन पॉइंट्स को मैं मीट कर दूंगा तो बेस मुझे 30-30 डिग्री पे मिल जाएगा सेम वैसे जैसे ये मिला था, क्योंकि सेम हाइट पे कट कर रहा हूँ उन्हीं पॉइंट से लेके, सभी एजेस की हाइट सेम है ना सिलेंडर में। तो मैंने सभी एलिमेंट्स को या आउटर एलिमेंट की हाइट को कट कर दिया ऐसे सेम हाइट। ठीक है, इन द केस ऑफ सिलेंडर, और ऐसे अगेन इसी के पैरेलल 30 डिग्री थी ना आपकी लाइन, तो इसी के पैरेलल मैं ये वाला एज इधर ले गया एक्सटेंड कर दिया लाइक दिस, और ऐसे ही मैं अगेन इधर का एज लेना ना तो इसके पैरेलल टू दिस एज 30 डिग्री मैंने ये एज एक्सटेंड कर दिया है, तो पैरेलल टू दिस एक्चुअली ये नहीं वहाँ से एक्सटेंड हो गया उसे, ये वाला एज चला गया
और पैरेलल टू दिस, यस पैरेलल टू दिस, मैंने इधर से इस एज को अगर एक्सटेंड किया, चलिए ये लाइन प्रॉपर नहीं जा रही थी, ठीक है चलो ये यहाँ पे जाने दिए हाइट को उसकी मैं वहाँ दे रहा था, तो हाइट हमने कट ली थी यहाँ पे, नहीं यहीं पर गई हाइट यहाँ पर कट किया ना मैं, तो 30 डिग्री आप इसके पैरेलल हो सकते हैं, पैरेलल टू दिस इसके बाद में तो ये चला गया, दैट इज एट 30 डिग्री स्पोज हो गया, ठीक है। और स्पोज मैं ऐसे यहाँ पे इसको कट करवा देता हूँ, तो 30 डिग्री इसके बाद में ये इधर कट हो गया स्पोज, जैसे हमने ऊपर रोमबस बनाया था सेम वैसे रोमबस बन गया। और इसका फिर हमने 4 सेंटीमीटर से इसका फिर हमने 4 सेंटीमीटर करना है इसका, इसलिए हम इसका सेंटर मार्क कर देंगे, पहले सेंटर मार्क हो गए और सेंटर मार्क से फिर हमने एक तरफ क्या किया उसी मेथड से एक तरफ से ए बना दिया हमने सेम ऐसे ही, जैसे ऊपर कवर किया था हमने सिंपल, ऐसे बॉटम पे हमने बी बना दिया एक तरफ से, ठीक है जी, ठीक है। और बी बन गया दोनों तरफ से हमारे पास ऐसे, ठीक है। अब जहाँ जहाँ इसकी लेफ्ट कट कर दी है उन पॉइंट्स को हमने मार्क कर दिया, फोर सेंटर पॉइंट्स के कौन कौन से पॉइंट आ गए, पॉइंट वन आ गया, ऐसे ए और बी की लेग्स यहाँ कट की है तो पॉइंट टू आ गया, ऐसे ये पॉइंट स्पोज कॉर्नर पे 3 आ गया और इधर ए और बी की लेग्स यहाँ कट हो गई 0.4 आ गया। तो इन पॉइंटों से हमने अगेन मार्क कर दिया इसको, तो जब हमने रोटेट कराया तो ये आर्क किधर आ गई ऐसे, और जैसे ऊपर लगाई थी हमने ये आर्क, ठीक है, मीन्स 3 पे रख के इसको रोटेट करा दिया हमने, ठीक है। ऐसे हमने इधर रोटेट कराया तो ये आर्क हमारे पास रोटेट होती हुई इधर चली जाएगी, दैट इज हेयर एंड दिस वन इज हेयर, यस, तो ये आग जाएगी एक्चुअली, तो ये आग रोटेट होती हुई इधर चली जाएगी, क्लियर। और दोनों पॉइंटों से जहाँ जहाँ सेंटर आ रहे हैं उनको रोटेट करती हुई आग इधर और इधर मीट कर लेगी ऐसे, तो ये आग मीट कर जाएगी लाइक दिस, ठीक है। तो नीचे भी हमारे पास क्या आ जाएगा, नीचे एक एलिप्स आ गया से ऊपर से एलिप्स जैसा, ठीक है। तो इसको अगर हमने आपस में मीट करा दिया इसके टेंजेंट टू टेंजेंट, तो ये क्या बन जाएगा, ये आइसोमेट्रिक ड्राइंग ऑफ ए सिलेंडर बन जाएगी हमारे पास, आइसोमेट्रिक ड्राइंग ऑफ द सिलेंडर ये ड्रॉ हो जाएगी, क्लियर। और अब अगर ये टोटल देखूं तो क्या बन गया, एक सिलेंडर है उसके ऊपर सेम डाय का एक फ्रस्टम ऑफ कोन पड़ा हुआ है सपोज, तो वो चीज बन गई है, ठीक है। लेकिन आपने सिलेंडर फॉलो करना तो फ्रस्टम का ये ऊपर का हिस्सा भूल जाओ, ये सिलेंडर ये और ये लिप्स हो गया, ये डॉटेड चला गया, ठीक है, पीछे का हिस्सा चला गया, तो ये आपके पास सिलेंडर की शेप हो जाएगी कि आपके पास जो सिलेंडर बन रहा है वो ऐसे आर्क वाइज प्रॉपर, अगर मैं इसकी आर्क को ड्रा करता हूँ तभी प्रॉपर आर्क आपको नजर आना शुरू हो जाएगी, तो ये आर्क कुछ ऐसे इसकी आ जाएगी, ठीक है। तो ये आपके पास सिलेंडर ऐसे बन गया कि सिलेंडर है, सिलेंडर के ऊपर फ्रस्टम ऑफ कोन है, तो ऐसे आप सर्कुलर लैमिना आप इसमें क्या क्या बना सकते हो, आप इसमें सर्कुलर लैमिना बना सकते हो, आप इसमें सिलेंडर बना सकते हो, आप इसमें पूरा कोन बना सकते हो और फ्रस्टम ऑफ कोन बना सकते हो। तो दिस इज द फोर सेंटर मेथड, फोर सेंटर मेथड से आप जितने भी सर्कुलर शेप्स हैं उनको आइसोमेट्रिक में आप कन्वर्ट कर सकते हो इजीली, ठीक है, यू कैन कन्वर्ट इन द आइसोमेट्रिक ड्राइंग और मे बी आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन, स्पेशली इन द केस ऑफ सर्कुलर लैमिना, इन द केस ऑफ सिलेंडर एंड इन द केस ऑफ कोन और मे बी फ्रस्टम ऑफ ए कोन। तो कोन भी था हमारे पास एक ग्रैंड वाला जो बनाया था स्टार्टिंग में, तो कोन और मे बी फ्रस्टम ऑफ कोन, तो ये सारा फोर सेंटर मेथड से ड्रॉ कर सकते हैं। तो आज हमने दो मेथड कवर किए, एक बॉक्स मेथड के थ्रू हमने पेंटागन प्रिज्म या पेंटागन पिरामिड बनाना सीखा, और दूसरा फोर सेंटर मेथड के थ्रू हमने बनाना सीखा क्या, कोन सिलेंडर फ्रस्टम ऑफ कोन, ठीक है, और देन आफ्टर दैट सर्कुलर लैमिना, ठीक है। और अगर आपके पास कोई सिलेंड्रिकल डिस्क है मीन्स ये सिलेंडर की हाइट मैं कम कर दूं तो ये क्या बन जाएगी, सिलेंड्रिकल डिस्क, और इसकी इतनी हाइट रखने की बजाय अगर वो कम हाइट हो जाती 20 या 30 इतनी हाइट हो जाती, सेम मेथड से एलिप्स बना के उसको मीट कर देते, देन दैट इज द प्रोजेक्शन ऑफ ए सर्कुलर सर्कुलर डिस्क, तो वो ड्राइंग में सर्कुलर डिस्क की प्रोजेक्शन हो जाती। सो आज इतना है आज के लेक्चर में, तो मिलते हैं कल सेम टाइम सेम वैल्यू सेम टाइम सेम स्पेस
ठीक है, विद द डिफरेंट टॉपिक, ठीक है. सो थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू. थैंक्स अ लॉट. थैंक यू.